अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। आज का लतीफा। औरत एक पीर बाबा से, जब भी मेरा शोहर घर आता है मुझे मारना पीटना शुरू कर देता है। बाबा, वो जो ही घर आए तुम ये तावीज दांत के नीचे दबा लिया करो। कुछ दिनों के बाद औरत, बाबा जी तावीज दांत के नीचे दबाने का इतना फायदा हुआ है कि अब वो मुझे कुछ नहीं कहता। बाबा, ये फायदा तावीज से नहीं जबान बंद रखने से हुआ है। नाबीना और भैंस। एक नाबीना आदमी कहीं जा रहा था कि सामने से गुजरने वाली भैंस से टकरा गया। नाबीना घबरा कर बोला, माफ कीजिएगा मोहतरमा। जवाब में भैंस ने आवाज निकाली। नाबीना शर्मिंदा होकर आगे चल दिया। अभी थोड़ी दूर गया था कि एक मोटी औरत से टकरा गया तो झुंझला कर बोला, नालायक लोग अपनी भैंसें खुली छोड़ देते हैं। शराबी। एक शराबी नशे में रात गए अपने घर पहुंचा। उसने चाबी ताले में डालने की कोशिश की, लेकिन चाबी ही ताले में नहीं जा रही थी। एक हमसाये ने शराबी से कहा, लाओ चाबी मुझे दो, मैं ताला खोल देता हूँ। उस पर शराबी ने कहा, ताला तो मैं खोल लूंगा, तुम जरा दीवार को पकड़ कर रखो, ये बहुत ज्यादा हिल रही है। पठान की अक्लमंदी। एक इंडियन ने पठान से कहा कि इंडिया पाकिस्तान का बाप है। पठान मासूमियत से बोला, वो कैसे? इंडिया पाकिस्तान इंडिया से बना है। पठान बोला, भाई क्या आपके यहाँ क्या बेटा बाप से पहले पैदा होता है? इंडियन बोला, नहीं। पठान बोला, तो पाकिस्तान तो 14 को पैदा हुआ था और बाप 15 को कैसे पैदा हुआ? चालू लड़की। जब कोई लड़की घर से अपने यार के साथ भागने की धमकी दे तो उसको गंजा कर दें। 5 महीने तक भागने का नाम नहीं लेगी और उसका बॉयफ्रेंड अगर देख लेगा तो वो खुद भाग जाएगा।